वोमिटिंग तब होती है जब हमारे ब्रेन को हमारे पेट में कुछ जहरीली या हार्मफुल चीज़ें मिलती है। एक्चुअली ये हार्मफुल चीज़ें ब्लड में ना मिल जाए, इसीलिए हमारी ब्रेन जो है पेट को सिग्नल देती है कि वो सिकुड़ जाए, और सिकुड़ने के पश्चात जो है सो पेट में रखे हुए वो जहरीली चीज़ें और भोजन फूड पाइप के थ्रू बाहर निकल जाता है। एक्चुअली ये डिफेंस मैकेनिज्म प्रोसेस होता है उल्टी का होना, क्योंकि वो जहरीली चीज़ें ब्लड में ना मिल जाए और बॉडी को बीमार ना कर दे। लेकिन कार या बस में घबराहट के साथ या जी मिचलाकर उल्टी का होना ये एक अलग लाजमी प्रक्रिया हो सकती है। वहीं पेट में एसिडिटी के होने की वजह से भी उल्टी होने का एक सामान्य प्रक्रिया हो